मेक्सिको का तिलतेपेक गांव दुनिया का सबसे विचित्र और रहस्यमय गांवों में से एक है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ के रहने वाले सभी लोग अंधे हैं। यहाँ सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि यहाँ के पक्षी और जानवर भी अंधे हैं। तकरीबन 300 लोगों की जनसंख्या वाले इस गांव में जोपोटेक जनजाति के लोग रहते हैं। जब यहाँ कोई बच्चा जन्म लेता है तो वो अपने शुरुआती दौर में बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन धीरे धीरे उनकी आंखों की रोशनी कम होने लगती है। यहाँ के लोगों का मानना है कि इस गाँव में एक श्रापित पेड़ है और जो भी उसे देख लेता है वो अंधा हो जाता है। लेकिन वहीं वैज्ञानिकों का मानना है कि यहाँ के लोगों के अंधेपन का कारण कोई श्रापित पेड़ नहीं बल्कि एक जहरीली किस्म की मक्खी है, जिसके डंक मारने से यहाँ के लोगों और पशु पक्षियों की आंखों की रोशनी चली जाती है।